Hey, what's up, guys? My name is ऋषभ. वेलकम टू माय चैनल केवलम. तो आज हम लोग बात करते हैं थोड़ा सा भगवान बुद्ध की एक स्टोरी के बारे में. स्टोरी कुछ इस प्रकार है. एक हाथी होता है जो कि गजराज होता है, बहुत बड़ा होता है और बहुत शक्तिशाली होता है. तो कौशल नरेश एक राजा होते हैं और उनको उस हाथी ने बहुत सारे युद्ध जिताए होते हैं. तो उसकी एक चिंगाड़ से मतलब सभी जितने भी योद्धा होते थे वो दहक जाते थे और बहुत ज़्यादा डर जाते थे. और उसकी बहादुरी से कौशल नरेश ने बहुत सारे युद्ध जीते होते हैं. तो समय के साथ साथ वो हाथी जो होता है वो बूढ़ा हो जाता है और एक कीचड़ में एक दिन फंस जाता है. एक कीचड़ रास्ते से निकल रहा होता है और उसमें फंस जाता है और निकल नहीं पा रहा होता है. तो उसको देखकर ये जो सूचना होती है कौशल नरेश तक पहुंचाई जाती है. तो कौशल नरेश बहुत सारे महावत और सबको बुलाते हैं उस हाथी को निकालने के लिए. तो बहुत सारे महावत जो होते हैं ट्राई करते हैं उसको कीचड़ से बाहर निकालने की, लेकिन सब असफल हो जाते हैं, नहीं निकाल पाते हैं क्योंकि वो इतना बूढ़ा हो चुका होता है कि वो उस कीचड़ से नहीं निकल पा रहा होता है. तो ये देखकर कौशल नरेश भी बहुत दुखी हो जाते हैं कि जिस हाथी ने उनको इतने सारे युद्ध जिताए आज वो बेचारा कि एक कीचड़ से तक नहीं बाहर निकल पा रहा है. तो फिर जो इस हाथी का पुराना महावत होता है, बहुत सारे महावत आए होते हैं लेकिन कोई भी नहीं निकाल पाता है. और इस हाथी का जो पुराना महावत होता है वो भगवान बुद्ध का भिक्षु हो चुका होता है. तो कौशल नरेश इसकी सूचना भगवान बुद्ध के भिक्षुओं तक पहुंचाते हैं. कहते हैं कि हाथी जो है वो एक कीचड़ में फंस गया है और वो नहीं निकल पा रहा है. तो जब उसके पुराने महावत तक ये बात पहुंचती है तो वो आता है देखने और देख के बहुत ज़ोर से हंसता है और कहता है कि तुम्हारी ये हालत हो गई है. मतलब मन ही मन सोचता है कि देखो किसी ज़माने में ये गजराज हुआ करता था और इसकी एक चिंगाट से पूरा युद्ध स्थल दहक जाया करता था और आज वो इस भांति एक कीचड़ में पड़ा हुआ है. और यही दशा सबकी होनी है कि एक दिन आप भी वृद्ध होंगे और आपके शरीर के अंदर भी शक्ति नहीं बचेगी. तो जब तक कि आपके शरीर के अंदर शक्ति है तब तक कि आप मेहनत करिए और सत्य की खोज करिए और अच्छे से लाइफ जिए अपनी. तो उस महावत ने पहले देखा, जो भगवान बुद्ध का भिक्षु बन चुका था, उसने देखा और हंसा बहुत ज़ोर से. और फिर वो थोड़ी देर सोचता है और फिर कहता है कि युद्ध की बिगुल बजाई जाए. तो वहाँ पे युद्ध की बिगुल बजाई जाती है और ढोल नगाड़े बजाए जाते हैं. तो उस बिगुल को सुनकर वो जो बूढ़ा हाथी था उसके अंदर फिर से वही जोश आ जाता है और वो इस प्रकार निकल आता है उस कीचड़ से जैसे वो कीचड़ में फंसा ही ना हो. उसके अंदर वही पुराना जोश आ जाता है और वो कीचड़ से अपने आप स्वयं निकल कर बाहर आ जाता है. तो ये तो कहानी है उसकी अंदर के जोश की कि वो बुढ़ापे में भी अपने अंदर जोश लाकर और अपने आप को बाहर निकाल सका. तो ये कहानी जब भगवान बुद्ध को बताई जाती है, भगवान के बुद्ध के पास भिक्षु जाकर बताते हैं ये कहानी कि एक बूढ़ा हाथी जो था वो बिगुल सुनकर बाहर आ गया. तो उसी प्रकार भगवान बुद्ध अपने भिक्षुओं से कहते हैं मैं भी तो बिगुल इतने दिनों से बजा रहा हूँ लेकिन तुम लोग अभी तक जाग नहीं पाए हो, तुम लोग अभी तक परमात्मा को जान नहीं पाए और तुम्हारे अंदर बुद्धत्व अभी तक आ नहीं पाया है. तो हम सभी भगवान बुद्ध के समान बन सकते हैं. बस उसके लिए हम लोगों को क्या करना है, होशपूर्वक सारे काम करने हैं, मूर्छा में कोई भी काम नहीं करना है. ट्राई टू लिव योर लाइफ एज यू वांट टू. अगर आपको कोई बेनिफिट उसमें मिल रहा है तो ठीक, अदरवाइज यू कैन चूज़ एनी अदर वे ऑल्सो. तो बस यही थी स्टोरी. चलिए, होप वीडियो को एंजॉय किया होगा. अगर लाइक करना है तो लाइक करिए, डिसलाइक करना है डिसलाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए. टेक केयर, बाय बाय.